एक छोटी बिल्ली थी जो हर रोज जंगल में खेलती थी। एक दिन एक बड़ा कुत्ता उसकी सबसे प्यारी चीज, उसका खिलौना, तोड़ दिया। बिल्ली बहुत दुखी हुई पर कुछ नहीं बोली। कुछ दिन बाद जब कुत्ता अकेला था, बिल्ली चुपके से उसके खिलौने को लेकर चली गई। फिर उसने सबको बताया कि कुत्ते ने उसके खिलौने को क्यों तोड़ा था। कुत्ता शर्मिंदा हुआ और माफी मांगने लगा। बिल्ली ने कहा, मुझे बदला नहीं लेना था, बस न्याय चाहिए था। अगर आप ये कहानी पसंद करते हैं तो लाइक करो और सब्सक्राइब करो, वरना बिल्ली का खामोश बदला अधूरा रह जाएगा।